तो ही गाइस यार मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि यार एक ऑफ रोड कार बनाओ। तो गाइस यार आज मैं एक ऑफ रोड कार जो बनाने वाला हूँ। ये जो कार है गाइस अपनी जो बैटरी जो चलती है 6 बैटरी जो डालनी थी डबल साइज़ की, तो फटाफट यहाँ पे अपनी बो मोटर्स जो लगा लेते हैं। तो गाइस अगर आप इन बो मोटर्स बाय करना चाहते हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फटाफट यहाँ पे कनेक्शन दे देते हैं। तो गाइस यार वीडियो को लाइक नहीं करते तो जल्दी से लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो यहाँ पे कनेक्शन जो पूरे हो चुके हैं, तो फटाफट यहाँ पे इसको जो अपनी बैटरी के साथ कनेक्ट कर लेते हैं। तो गाइस ये कनेक्शन देना काफ़ी ज़्यादा आसान है। तो स्विच को भी यहाँ पे फटाफट जो कनेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे गाइस मैं टायर्स का यूज़ करने वाला हूँ। तो फटाफट यहाँ पे अपने टायर्स लग चुके हैं। तो फटाफट इसके अंदर अपन जो बैटरीज लगा लेते हैं। तो बैटरीज लग चुकी है। तो देख सकते हो अपनी जो ऑफ रोड कार है काफ़ी ज़्यादा मस्त तरीके से वर्क कर रही है।